एक बार भगवान कन्हैया और मैया यशोदा से कहा, बोले कि हे मैया, के सुने मैया राधा के संग में, ओ मैया, के सुने मैया राधा के संग में, अरे डरवाए दे मेरी भावरिया। हे मैया, अगर तूने राधा के संग में मेरी शादी ना कराई ना, तो मैं तेरी गैया नहीं चराऊंगा। सुने मैया राधा के संग में, डरवाई दे मेरी भावरिया। और कहा बोले, आज राधा की तारीफ कर रहे, और कहा बोले कि हे मैया, कि राधा कैसी है? चंदा जैसो मुखे बाको, हे मैया, राधा चंद्रमा के समान है। अरे चंदा जैसो मुखे बाको, और कहा, अरे ओड़े सुंदर चुनरिया, सुने मैया राधा के संग में, डरवाई दे मेरी भावरिया। जो क्या बात है गुरुदेव? और कहा बोले कि हे मैया, एक पाँव में पायल, हाथों में कंगना। हे मैया, राधा इतनी सुंदर है। अरे पाँव में पायल, हाथों में कंगना। अरे प्यारी बाकी सूरतिया, सुने मैया राधा के संग में, डरवाई दे मेरी बावरिया। बोल बंसी वाले की। और कहा बोले, हे मैया, जब राधा पनिया को जाती है तो कैसे जाती? सिर